أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين الآية رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما امين يا رب العالمين ہر قسم کی تعریف و توصیف اللہ ہی کے لیے لائق و زیبا ہیں جو ساری کائنات کا اکیلا خالق مالک اور مدبر ہے اور درود و سلام ہو میرے اور آپ کے پیارے نبی امام الانبیاء والمرسلین امام اعظم مرشد اعظم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر اللہم صلی وسلم مبارک وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین معزز علماء کرام ذمہ داران جماعت و جمعیت بزرگو نوجوان ساتھیو پردہ نشین خواتین اسلام اور پیارے بچو یہ ہمارے لیے اور اہل ساگر کے لیے آج کا یہ دن تاریخ میں سنہرے حروفوں سے لکھا جائے گا کیونکہ آج ساگر میں جمعیت کی ایک مسجد جس کو صرف اہل ساگر ہی انتظار نہیں کر رہے تھے بلکہ اطراف و اکناف کے لوگ بھی اس بات کے خواہاں تھے کہ مسجد بن جائے بڑی مشکلوں بڑی پریشانیوں کد و کاوشوں محنتوں دعاؤں کے بعد الحمدللہ آج ہم ساگر کی جمعیت کی مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں اس موقع پر جن لوگوں نے چاہے وہ ذمہ داران ہوں چاہے یہاں کے لوکل افراد ہوں یا اطراف و اکناف سے آئے ہوئے لوگ ہوں جنہوں نے اس مسجد کی تعمیر میں کسی بھی انداز سے تعاون کیا ہے ہم ان کے حق میں دعا گو ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ان کو دنیا اور آخرت کی بھلائیاں نصیب فرمائے اور جن لوگوں نے اپنا روپیہ پیسہ وقت اور اپنا سب کچھ لٹا دیا ہے اللہ تبارک و تعالی ان سے راضی ہو جائے اور اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں جنت میں ان کے لیے ایک محل تعمیر فرمائے آمین یا رب العالمین ہم زندگی میں بہت کچھ کرتے ہیں لیکن ایک کام کرنا باقی رہ گیا ہے ہم زندگی میں بہت کچھ کرتے ہیں اور کرتے آ رہے ہیں اور ایک کام جو کرنا باقی رہ گیا ہے وہ یہ ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو دولت سے نوازا ہے تو کم سے کم ایک مسجد بنا کر اس دنیا سے چلے جائیے ہماری اوقات تو نہیں ہیں کہ ہم مسجد بنا سکیں اگر ہے تو ضرور کیجئے اگر کچھ بھی نہیں ہے تو کم سے کم ایک اینٹ کا پیسہ دے دیجئے تاکہ وہ اینٹ مسجد کی دیوار پر لگی رہے آپ اس دنیا سے چلے جائیں آپ کے صدقے جاریہ کا میٹر گھومتا رہے اور اللہ کے پاس اس حالت میں ملیں رب پوچھے کیا لے کے آیا ہے تو آپ یہ کہہ سکیں اے اللہ میری طاقت نہیں تھی میں مسجد تو نہیں بنایا لیکن مسجد بنانے میں میں نے ایک اینٹ لگا دی ہے اب تیری مرضی ہے تو میرا رب ہے اب میں تیرے سامنے کھڑا ہوں اور میں تیری رحمت سے باؤمید بھی ہوں
कि मैंने मुखलिस होकर उस ईंट को मस्जिद की दीवार में लगाया था, ऐ अल्लाह उसको कबूल करते हुए तेरी रजामंदी के साथ मुझे जन्नत में दाखिल कर दे। अगर इस तरह की कोई चीज़, इस तरह के कोई काम अगर हम करेंगे तो याद रखिए हमारे लिए यही चीज़ें सदक़े जारियाँ होंगी। और आजकल के जो हालात चल रहे हैं, आजकल के जो हालात चल रहे हैं, हमने अपने बच्चों को आलिम नहीं बनाया, हाफिज़ बने नहीं बनाया, हम अपने बच्चों को दुनियावी तालीम जो दे रहे हैं, हमें उम्मीद नहीं है कि हमारी औलाद हमारे हक़ में रब्बिर हमुमा कमा रब यानी सगीरा यह दुआ करेगी, कोई उम्मीद नहीं है। इल्ला माशाअल्लाह जिन लोगों ने अपनी औलाद को दीनी तालीम से आरास्ता व पैरास्ता किया है वो इससे बिल्कुल अलग है, मुस्तस्ना है। तो मैं यही आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो दीन का कुछ ऐसा काम कर जाइए जो रहती दुनिया तक आपके लिए सदक़े जारिया बन जाए। अल्लाह तबारक व ताला अहले सागर को और जिन लोगों ने इस मस्जिद को बनाने में ताउन किया है, जिन लोगों ने और जिस अंदाज से भी ताउन किया है, अल्लाह तबारक व ताला उनको दुनिया और आखिरत की भलाइयां नसीब फरमाएं। अल्लाह ताला इस नेक काम के बदले में उनको आखिरत में जन्नत में घर नसीब फरमाएं। आमीन या रब्बल आलमीन। वजू और उसकी फजीलत और उसके कुछ फायदे, इस मौजू पर कुछ बातें आपकी खिदमत में पेश करनी है। अल्लाह तबारक व ताला ने एक शख्स को इबादत करने के लिए पाकी, सफाई और सुथराई का यानी तहारत का ख्याल रखने के लिए कहा है। और यह तहारत दो तरह की होती है, एक तहारत होती है जाहिरी और दूसरी तहारत होती है बातिनी। बातिनी तहारत क्या है कि हमारा दिल हर किस्म के कुफ्र से, शिर्क से, निफाक से और रियाकारी से, शोहरत से पाक व साफ हो और हर किस्म की बुराइयों से पाक व साफ हो, तब हम अपने दिल की सफाई के साथ मस्जिद में आए। लेकिन मस्जिद में दाखिल होने से पहले हमें बदन का पाक व साफ यानी जाहिरी पाकी और सफाई का भी ख्याल रखना जरूरी है, और वो है नमाज के लिए वजू करना। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह मायदा की आयत नंबर 6 में इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा कुमतुम इलस सलाति फ़ग़सिलू वुजूहकुम व अय्दियकुम इलल मराफ़िक़। ऐ ईमान वालों, जब तुम नमाज के लिए आओ तो अपने हाथों को कोहनियों तक धो, वमसहु बिरुउसिकुम अपने सरों का मसाह करो, वह अर्जुलकुम इलल काबैन और अपने पैरों को टखनों समेत धो लो। इसका मतलब यह है कि अल्लाह तबारक व ताला ने हमको नमाज से पहले जाहिरी तहारत का भी हुक्म दिया है। और यहां अल्लाह के प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजू का तरीका हमको सिखाया है, और मैं वजू का तरीका तो आपको नहीं सिखा पाऊंगा, वक्त कम है, लेकिन वजू अल्हम्दुलिल्लाह हम जानते हैं। अगर आप जानते हैं तो अच्छी बात है, अगर नहीं जानते हैं तो अपने मस्जिद के इमाम से वजू का तरीका सीखिए। वैसे भी अब लोग रफ्तार ज़माना के साथ साथ जहाँ बहुत सारी जो है सुन्नत के अंदर बिदात दाखिल हो रही हैं, तो लोगों ने वजू के अंदर भी बहुत सारी ऐसी नाम निहाद दुआएं और पता नहीं क्या क्या चीज़ें दाखिल की हैं। इन तमाम चीज़ों से बचते हुए, इन तमाम चीज़ों से बचते हुए ये देखिए कि हर मामले के अंदर प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत क्या है। तो वजू पाकी और सफाई के लिए है, एक तो हमारा बातिन पाक व साफ हो और दूसरा हमारा जाहिर भी पाक व साफ हो। इसीलिए अल्लाह ताला ने सूरह बकरा के आयत नंबर 222 में फरमाया, इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुततहिरीन, बेशक अल्लाह तबारक व तआला तौबा करने वालों को और पाक व साफ रहने वालों को पसंद करता है। बेशक अल्लाह ताला तौबा करने वालों को और पाक व साफ रहने वालों को पसंद करता है। अब पाक व साफ रहने वाले कौन हैं और जो नापाक रहने वाले कौन हैं? अगर जाहिरी पाकी सफाई की बात करेंगे तो जो नमाजी होता है वो हमेशा पाक व साफ रहता है। जो नमाजी होता है वो पाक व साफ रहता है क्योंकि वो पंज वक्त नमाजों के लिए वजू का एहतमाम करता है। कभी वजू टूट जाता है तो कभी 6 मरतबा, कभी 7 मरतबा, कभी 8 मरतबा वो वजू करता है। इसका मतलब यह है कि वो पाक व साफ रहता है। लेकिन हमारी पाकी सफाई के अंदर कुछ गंदी चीज भी मिक्स हो जाती है
जिसको आप बीड़ी कह लें, जिसको आप सिगरेट कह लें, जिसको आप गुटखा कह लें, जिसको आप पान कह लें, जो भी कहना चाहते हैं, ये सफाई के अंदर, ये पाकी और सफाई के अंदर ये गंदगी वाली चीज से हमको बचना है। क्योंकि जब हम अल्लाह के घर में आ रहे हैं, अल्लाह का नाम ले रहे हैं, तो हमारी जबान भी पाक और साफ हो, हमारे दांत भी पाक और साफ हो, हमारी जो सांसें निकलती हैं वो भी पाक और साफ हो। जब हम पाक और साफ दिल के साथ खड़े होंगे, पाक और साफ जिस्म के साथ खड़े होंगे, पाक और साफ पूरे के पूरे बदन के साथ खड़े होंगे, और इबादत के लिए जब हम खड़े रहेंगे, तो इखलास और लिल्लाहियत खुद ब खुद आएगी, और तब जाकर के बंदा जो है अल्लाह ताला का मुकर्रब होगा। तो इसलिए जाहिरी और बातिनी पाकी और सफाई का खास ख्याल रखें। लेकिन आइए वजू के तहल्लुक से कुछ अहादीस मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाहूंगा। इसकी मुफस्सल तशरीह या फिर इसके मसाइल वगैरह बयान करना मेरा मकसद नहीं है, वजू की फजीलत और उसके फायदे पर कुछ बातें मैं पेश करता चलूं। इस्लाम के अंदर जहां तहारत का हुक्म है, तो वहीं नमाज के लिए आपको यह जरूरी है कि आप वजू करें। जैसा कि सुनन इब्न माजा की रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मिफ्ताहुस सलाह अत्तुहूर, नमाज की कुंजी तहारत है। नमाज की कुंजी, कुंजी यानी चाबी, नमाज की चाबी तहारत है, और तहारत से मुराद यहां पर वजू है। इसका मतलब यह है कि नमाज के लिए वजू करना, तहारत हासिल करना जरूरी है। अगर इससे आगे बढ़ेंगे, दूसरी हदीस है सुनन अबू दाऊद के हवाले से, शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने इस रिवायत को सही कहा है, अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला सलाता लिमन ला वजू अला, जिसका वजू नहीं उसकी नमाज नहीं, जिसका वजू नहीं उसकी नमाज नहीं, और उस आदमी का वजू ही नहीं होगा जब तक कि वो वजू शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाह ना पड़े। वजू के बगैर नमाज नहीं और बिस्मिल्लाह के बगैर वजू नहीं। यानी अगर आपने बगैर बिस्मिल्लाह के वजू किया तो वजू नहीं हुआ, और इसका मतलब यह है कि नमाज भी आप पढ़ेंगे तो नमाज नहीं होगी। तो इसलिए बिस्मिल्लाह का ख्याल रखना जरूरी है। लेकिन एक बात यहां याद रखें, सिर्फ बिस्मिल्लाह पढ़ने का हुक्म है, बिस्मिल्लाह और रहमान रहीम करना यह अहादीस से साबित नहीं है। अब लोग एतराज कर सकते हैं, अरे मौलाना बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पढ़ने में हमको क्या मुश्किल है, यह बात नबी को मालूम नहीं थी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या यह बात नबी को मालूम नहीं थी कि बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पढ़ना चाहिए? जो आप आकर के कह रहे हैं 1400 साल के बाद बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पढ़ने में हर्ज क्या है, हम तो ये कहते हैं कि नबी ने कहा इतना करो तो इतना ही करना है। अगर हम उससे ज्यादा कर रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि हम अपने आप को नबी से बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, ऐसी चीज नहीं है। तो इसलिए सिर्फ बिस्मिल्लाह कहें, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितना हमको दिया है उतना ही करना है, और जिससे मना किया है हमको रुकना है। वमा आताकुमुर रसूल फखुज़ूहु, मा आताकुमुर रसूल फखुज़ूहु, वमा नहाकुम अन्हु फंतहु, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दें उसको लेना है, और जिससे मना किए हैं हमें उससे बचना है। अब यही मसला है कि अगर हम वजू करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वजू करने की वजह से हमारे गुनाह झड़ते हैं। सही मुस्लिम की रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई आदमी अपने चेहरे को धोता है तो वजू के पानी से जब हम चेहरे को धोते हैं तो हमारे आंखों से जो गुनाह होते हैं वो पानी के जरिए से झड़ जाते हैं, और अगर हम हाथ धोते हैं तो हाथ के धोने की वजह से हमारे गुनाह झड़ जाते हैं, और जब हम पैर धोते हैं तो पैर के जरिए से जो हमारे से गुनाह हुए हैं वो झड़ जाते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अगर कोई आदमी सही तरीके से वजू करता है तो वो गुनाहों से बिल्कुल पाक और साफ हो जाता है, गुनाहों से बिल्कुल पाक और साफ हो जाता है। यहां एक चीज गौर करने वाली है, जब हम वजू करते हैं तो कम से कम पानी में हमको वजू करना है। यहां तक एक रिवायत यह आती है कि हमारे हाथ से या चेहरे से पानी का एक जो आखिरी कतरा गिरता है उसके साथ भी हमारे गुनाह झड़ते हैं। अब यहां समझने वाली यह है, समझने वाली बात यह है, हम जो वजू करते हैं
वो पानी कतरे के तौर पर टपकता नहीं है बल्कि पानी बहता है। बात समझ में आ रही है? हम जो वजू करते हैं पानी टपकता नहीं है, पानी बहता है। अब आप कहेंगे इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि पहले एक लोटे में वजू हो जाता था, अब नल चालू करके हम बैठ जाते हैं, पानी न हमारा है न और किसी का है, मस्जिद का है, बोल रहे मस्जिद के अंदर जितना मर्जी पानी बहा दो कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। नहीं, ये सरासर गलत है। देखना यह है कि हर मामले के अंदर पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत क्या है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत यह है कि बड़े ही मुख्तसर पानी के अंदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वजू किया करते थे। आज हम चाहे आप माने या न माने, एक लोटे में वजू होता था। आज हमारा जो वजू होता है वो सहाबा करीम का और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसमें गुस्सा हो जाता था। अगर आप कहेंगे मौलाना ऐसी बात है तो इसका मतलब है कि हम ज्यादती कर रहे हैं, वाकई हम गलत कर रहे हैं। और याद रखिए पानी का भी हिसाब और किताब देना है, क्योंकि पानी अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी नेमत है। अब उस पानी पर कितना खर्च आता है, हम नल खोल करके बैठ जाते हैं, बोर उतारना पड़ता है, इलेक्ट्रिक उस पर खर्च होता है, नल पे जाता है, फिर वापस आता है, और हम उसको डायरेक्ट जो है नल खोल के बैठते हैं और वो पानी जो है पूरा का पूरा नाले में बह जाता है। तो इसका मतलब यह है कि हमको इस बात का ख्याल करना है कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कम पानी में आपने वजू किया तो हमको भी कम से कम पानी में वजू करना है। चौथी हदीस यह है कि अगर कोई शख्स सही तरीके से वजू करता है और फिर उसके बाद दो रकात नमाज अदा करता है तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐसे आदमी के लिए जन्नत वाजिब हो जाती है। वजू करने के बाद कितनी रकात नमाज पढ़ने से? दो रकात नमाज पढ़ने से। सही मुस्लिम की रिवायत है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर कोई आदमी सही तरीके से वजू करता है, सही तरीके से वजू करना, बना समय कर वजू करने का क्या मतलब है? बिल्कुल इत्मीनान के साथ वजू करें, हाथ धोएं, कुल्ली करें, नाक में पानी चलाएं, चेहरा धोएं, अपने हाथों को और अपने पैरों को धोएं मसाह करते हुए। यह बिल्कुल इत्मीनान और सुकून के साथ होना चाहिए, जल्दबाजी इसके अंदर नहीं होनी चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर कोई आदमी बना समा कर वजू करता है और फिर उसके बाद दो रकात नमाज अदा करता है इल्ला वजबत लहुल जन्नत, उसके लिए जन्नत वाजिब हो जाती है। देखिए जन्नत कितनी आसानी से हम हासिल कर सकते हैं। लोगों को जहन्नम में जाने के लिए पैसे खर्च करना पड़ता है लेकिन फिर भी जहन्नम से बचने के लिए तैयार नहीं है, और यहां फ्री में पानी भी मिल रहा है, फ्री में मस्जिद मिल रही है, फ्री में दो रकात नमाज हो रही है। और अगर सही इखलास नियत के साथ अगर हम वजू करके दो रकात नमाज पढ़ रहे हैं तो अल्लाह तबारक व तआला ऐसे लोगों को कहां दाखिल कर रहा है? कहां? तो जाना इंशाअल्लाह ताला जन्नत में। तो ये इरादे कर लें, पहली बात तो यह है कि हम वजू में रहेंगे, दूसरी बात यह है कि जब भी वजू करेंगे हम दो रकात नमाज पढ़ेंगे। अब वो आगे हदीसें आ रही हैं। अब देखिए जो आदमी वजू करने के बाद दो रकात नमाज अदा करता है उसकी कितनी बड़ी फजीलत है। सही बुखारी की रिवायत है, अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा फजर की नमाज पढ़ने के बाद बिलाल रजी अल्लाह तआला से पूछते हैं बिलाल तुम्हारा दिन और रात में कोई ऐसा अमल है बता सकते हैं? क्योंकि मैंने जन्नत में अपने से आगे तुम्हारे पैरों की आहट को सुना है, तुम मेरे से आगे जन्नत में जा रहे थे। बिलाल रजी अल्लाह तआला कहते हैं अल्लाह के नबी ऐसा तो कोई अमल नहीं है, हां एक अमल है जो मैं हमेशा करता हूं। कहो कौन सा अमल है? वो अमल यह है कि पहली बात तो यह है कि मैं हमेशा वजू में रहने की कोशिश करता हूं, मैं हमेशा वजू से रहता हूं, जब मेरा वजू टूटता है तो फिर मैं दोबारा वजू करता हूं, पहली चीज। दूसरी चीज यह है कि जब मैं वजू करता हूं तो दो रकात तहय्यतुल वजू नमाज की पढ़ लेता हूं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इसीलिए तो तुम मुझसे पहले मुझसे आगे जन्नत में जा रहे थे। इसका मतलब यह नहीं है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यहां पे जो है थोड़ा सा मकाम घट रहा है, नहीं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब देखा। और जाहिर है यहां बिलाल रजी अल्लाह तआला की फजीलत मालूम होती है,
तो जाहिर है कि हमको भी ये अमल करना चाहिए। एक मामले से इसमें तरगीब भी है अपनी उम्मत के लिए, अगर आप लोग भी दो रकात जो है सबसे पहले वजू करेंगे, बना संवार कर वजू करेंगे, और जब भी वजू करते हैं तहय्यतुल वजू दो रकात नमाज पढ़ेंगे, तो इंशाअल्लाह ताला हम भी जन्नत में जाने वाले आमाल करके जन्नत व जन्नत में जाने वालों की फहरिस्त में जमा हो सकते हैं। ये तो तहय्यतुल वजू की दो रकात नमाज है ना, लेकिन मस्जिद में बैठने से पहले भी दो रकात नमाज है, वो कौन सी है? तहय्यतुल मस्जिद। और बहुत कम लोग इसके पाबंद हैं, बहुत कम लोग इसके पाबंद। अगर मैं कहूं कि कितने लोग पढ़ करके बैठे हैं, इक्का दुक्का किसी का हाथ उठेगा। गलतियां हमसे होती हैं, माना के गलतियां होती हैं, लेकिन यह है कि हमें हर हाल में प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसकी सुन्नतों को जो है मद्देनजर रखना है। अगर हमसे गलतियां हो रही तो उसको दुरुस्त करने की कोशिश करनी है। जब भी मस्जिद में आए वजू करने के बाद, मस्जिद में बैठने से पहले, या और बात है कि अगर खुतबा भी हो रहा हो तब भी हम क्या करेंगे? दो रकात नमाज पढ़कर बैठेंगे। क्योंकि एक मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दे रहे हैं, एक शख्स मस्जिद में दाखिल हुए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या तुमने दो रकात नमाज पढ़ी? उन्होंने कहा नहीं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दो रकात नमाज पढ़ो, फिर उसके बाद बैठो। इससे साबित होता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो रकात नमाज तहय्यतुल मस्जिद पढ़ने की ताकीद करने के लिए अपने खुतबे को रोका। लेकिन अजीब बात यह है कि हम इसकी पाबंदी नहीं कर रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला हमें इसकी पाबंदी करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। छठी हदीस, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर कोई आदमी बिस्तर पर जाए तो क्या करे? देखिए, सोने के भी कुछ आदाब हैं, सोने की भी कुछ दुआएं हैं। सोने से पहले, वैसे तो आप जानते हैं, सबसे पहले आयतल कुर्सी एक मरतबा पढ़ना है, तीन मरतबा कुल हु अल्लाह वहद, तीन मरतबा कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, तीन मरतबा कुल औज़ु बिरब्बिन नास, हाथ में हथेलियों को फैलाना है, उस पर थुतकारना है, फिर उसके बाद अपने जिस्म पर मरना है। दाएं तरफ दाहिने करवट लेट करके जो है दाहिने तरफ सोना है, और अपने हाथ की, सीधे हाथ की हथेली को अपने गाल के नीचे रख करके सोना है, और सोने से पहले सूरह मुल्क की भी तिलावत करनी है, सोने से पहले आमना रसूलों की भी तिलावत करनी है, सोने से पहले कुल या अय्युहल काफिरीन काफिरून की भी तिलावत करनी है। ये पूरी की पूरी जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अलग अलग हदीसों की और अलग अलग जो है कुरानी आयतों की अलग अलग फजीलतें बयान फरमाई है। यहाँ तक कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर किसी आदमी को बुरा ख्वाब आए तो क्या करना चाहिए। तकरीबन शेख अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने 10 से 12 ऐसी चीज़ें बतलाई हैं कि सोने से पहले इन आमाल को करना चाहिए। लेकिन एक हदीस मैं आपकी खिदमत में जो पेश करने जा रहा हूँ वो ये है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर कोई आदमी सोने से पहले, अगर कोई आदमी सोने से पहले वजू करता है, अगर कोई आदमी सोने से पहले वजू करता है और फिर उसके बाद दाहने करवट लेट जाता है और यह दुआ पढ़ता है, अगर उसी रात उसकी मौत भी हो गई तो वो फितरत पर मरेगा, दीन इस्लाम पर मरेगा, दीन इस्लाम पर मरेगा। अब ये जो दीन इस्लाम पर मरने वाली, जो पहली बात तो है कि वजू करेंगे, दाहने करवट लेटेंगे और तीसरे नंबर पर यह दुआ पढ़ेंगे, वह दुआ क्या है? अल्लाहुम्मा अस्लमतु वजही इलैक وفوضت امري اليك والجات ظهري اليك رغبه ورهبه اليك لا ملجا ولا منجا منك الا اليك اللهم امنت بكتابك الذي انزلت وبنبيك الذي ارسلت। अगर ये दुआ हम पढ़कर सो जाते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर वो मरता है तो फितरत पर मरता है, दीन इस्लाम पर मरता है। तो देखिए वजू करके सोने के ये फायदे हैं। लेकिन आइए एक और हदीस, और बड़ी प्यारी हदीस, बड़ी प्यारी हदीस है। पहले ही इरादे कर लीजिए कि इंशाल्लाह इस हदीस पर भी हम अमल करेंगे, करेंगे इंशाल्लाह। जो नहीं करना चाहते हैं आपकी मर्जी है, वमा अलैना इल्लल बलाग, हमारा काम पहुंचाना है। लेकिन देखिए इसका फायदा क्या है। आजकल लोग बोलते हैं ना, हम लोग सोते ही परेशान हो जाते हैं, नींद नहीं आती, तीन तीन चार चार घंटे बिस्तर पे 11 बजे जाते हैं, आंख 3 बजे लगती है, इंसान जो है कभी हम लोगों को छत देखना पड़ता है, कभी दिन में ही तारे नजर आते हैं, पता नहीं क्या क्या, लोग बड़े बेचैन हैं और नींद की गोलियां खाने के लोग आदि होते जा रहे हैं। आइए एक नुस्खा जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया है उस पर अमल कर लीजिए और देखिए कितने फायदे हैं। और ये
अस्सिलसिलतु सहीहा की सही रिवायत है, हसन सही रिवायत है। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मम बात ताहिरा, अगर कोई आदमी वजू के साथ सोता है, बात फी शियारी ही मलकुन, अगर कोई आदमी वजू के साथ सोता है तो अल्लाह ताला का एक फरिश्ता भी उसके साथ सोता है। ला यस्तयकिदु साअतन मिनल लैल, यहां तक कि जब हम रात में करवट बदलते हैं तो अल्लाह ताला का फरिश्ता कहता है, अल्लाहुम्मा ग़फिर लि अब्दिका फुलान फइन्नहु बात ताहिरा, ऐ अल्लाह ताला फलां आदमी की मगफिरत फरमा क्योंकि ये वजू करके सोया है। इसका मतलब क्या है? रात में सोने से पहले भाई आप लोग जाग रहे हैं, कहीं बिरयानी ज्यादा तो नहीं हुई, जाग रहे हैं एकदम, सोने से पहले क्या करना है? वजू करके सोना है। हमारे साथ ये अल्लाह ताला की मदद होगी कि हमारे साथ फरिश्ता होगा। इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सोने से पहले तीन काम किया करो, बिस्मिल्लाह कहते हुए दरवाजा बंद करो, बिस्मिल्लाह कह के चिराग बंद करो, बिस्मिल्लाह कहते हुए अगर कोई हांडी खुली है तो उसके ऊपर ढक्कन बिस्मिल्लाह, क्योंकि बगैर बिस्मिल्लाह के जब हम दरवाजा बंद करते हैं शैतान कहता है यहां खाने को भी मिलेगा, यहां सोने को भी मिलेगा। अब वजू करके सोएंगे तो फरिश्ता रहेगा, और बगैर बिस्मिल्लाह के सोएंगे तो कौन चाहिए आपको? बाकी आपका इख्तियार है और आप पूरे आजाद हैं, हम आपको पाबंद नहीं बना सकते, लेकिन जो लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करते हैं वो दुनिया और आखिरत में कामयाब हो जाते हैं। अहादीस बहुत ज्यादा हैं, एक हदीस पेश करते हुए अपनी बात को मैं खत्म कर देता हूं। आठवीं हदीस, और ये हदीस भी बड़ी प्यारी हदीस है, सही मुस्लिम के हवाले से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई आदमी वजू को बड़े प्यारे अंदाज से करता है, बना संवार कर वजू करता है, और वजू करने के बाद ये दुआ पढ़ता है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, यानी वजू के बाद की दुआ। और ये बात याद रखें, सिर्फ इतनी ही दुआ नहीं है। अच्छा, हम लोग दो दुआएं पढ़ते हैं, पहली दुआ अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, दूसरी दुआ क्या है? اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين। ये जो पहली दुआ अशहदु की, ये सही मुस्लिम की रिवायत है, दूसरी दुआ सुनन तिर्मिजी के हवाले से है। जब दोनों दुआओं को जोड़ते हैं तो एक दुआ बनती है। ये ना समझें कि दोनों एक ही हदीस के हैं, दोनों दुआएं अलग अलग अहादीस के अंदर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वजू करने के बाद अगर कोई आदमी अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह ये दुआ पढ़ता है तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इल्ला फुतिहत लहु अबवाबुल जन्नति समानिया, अल्लाह तबारक व तआला जन्नत के आठों दरवाजों को खोल देता है, और कहा जाता है कि जिस दरवाजे से दाखिल होना चाहता है दाखिल हो जा। अल्लाहु अकबर। इससे यह भी मालूम हुआ कि जो लोग वजू करते हैं और वजू के बाद की दुआ पढ़ते हैं उनके लिए जन्नत के आठों दरवाजे खोले जाएंगे। अगर मैं आपसे ये सवाल करूं, जन्नत के तो आठ दरवाजे हैं तो जहन्नम के कितने होंगे? जी सात, पक्की बात है। अब जरा सोचें, यहां पे जन्नत के आठ हैं, जहन्नम के सात हैं, आखिर क्यों? जवाब यह है कि अल्लाह की रहमत बड़ी है, अल्लाह का अजाब छोटा है। अब उस आदमी की मर्जी है, चाहे जन्नत को हासिल करे या फिर नाफरमानी करके जहन्नम में चले जाए। अल्लाह से दुआ है कि रब्बुल आलमीन हम तमाम को जो बातें हमने कही सुनी हैं, अल्लाह ताला मुझे और आप तमाम को अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मदिन व अला आलिही व सहबी अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।